Hey kiddies, welcome to Fun Zone Kids। ये कहानी एक बहुत ही घने और सुंदर जंगल की है। एक बार इस सुंदर जंगल में बहुत सारी रंग बिरंगी पक्षियां रहती थी। बहुत सारी चिड़िया रहती थी। ये चिड़िया दिन भर नाचती गाती, आसमान में उड़ती और अपनी आवाज से, अपनी रंग बिरंगी पंखों से सारे जंगल को खुश और सुंदर रखती। जो भी इन्हें देखता इनकी सुर में बस खो सा जाता था। उसी पेड़ के नीचे किनारे में एक बदमाश, बहुत ही बदमाश सांप रहता था। वो सांप हमेशा गुस्से में ही रहता था। उसे चिड़िया का उड़ना, गाना, शाखाओं पर बैठना और प्यारे प्यारे सुरों में गाना बिल्कुल नहीं पसंद था। लेकिन चिड़िया हमेशा गाती, आसमान में उड़ती, खूब झूमती, डालों पर बैठती और रंग बिरंगे गीत गुनगुनाती। उसे किसी की बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता था। चिड़िया तो बस अपनी पसंद के गीतों को गुनगुनाती रहती और आसमान में उड़ती रहती। चिड़िया चिड़िया छोटी सी दुनिया, उड़न आसमान में लेके खुशियाँ सुनहरिया। पेड़ों की शाखाओं पे हम गाए, रंगीन पंखों से सपने सजाए। जंगल है अपना, हम हैं आजाद, सब मिलके गाए हर दिन नया गीत। सभी चिड़िया को ऐसे गाते हुए देखकर सांप को बहुत गुस्सा आ गया। सांप चिड़िया की खुशी से बहुत जलता था। उसने मन ही मन सोचा, मैं यहाँ दिन भर अकेले, परेशान और दुखी रहता हूँ और तुम लोग आसमान में गाती हो, नाचती हो और मुझे परेशान करती हो। तुम लोगों को तो मैं सबक सिखा के छोड़ूंगा। तुम लोगों ने मुझे पहचाना नहीं है कि मैं कौन हूँ। मैं हूँ जहरीला, सबको डरा दूं। जंगल में मैं अकेला राज करा दूं। मेरी चाल है धीमी, परवार है तेज। सबको मैं अपने जहर से हार दूं। मैं वो जंगल का राजा, सब पे मैं भारी हूँ। एक दिन सांप ने देखा कि ये चिड़िया फिर आसमान में उड़ रहे हैं। ये बहुत खुश हैं। अब उनका पीछा करते हुए सांप उस पेड़ के नीचे पहुंच गया जहां पे सब चिड़िया बैठी हुई थी और उनसे कहा, तुम लोग हमेशा उड़ते रहते हो। तुम्हें जमीन पर चलना चाहिए जैसे मैं चलता हूँ। ये उड़ना तुम्हारे लिए बिल्कुल ठीक नहीं है, समझे तुम? जैसे ही सांप की ये बात सुनी तो एक छोटी सी चिड़िया नीचे उड़कर आई और सांप के बगल में बैठ गई और उसने कहा, अरे सांप भैया, हम चिड़िया तो उड़ने के लिए ही बनी है, जैसे कि तुम रेंगने के लिए बने हो। हम सब अलग अलग हैं, हम सबका जीवन अलग अलग है ना, हमें सबको स्वीकार करना चाहिए। हाँ। चिड़िया की ये बात सांप को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। उसने मन ही मन ठान लिया कि मैं तो इनको सबक सिखा कर छोड़ूंगा और चुपके से वो एक चिड़िया के घोंसले के पास पहुंच गया जिसमें उस चिड़िया के कुछ अंडे रखे हुए थे। सांप ने सोचा, मैं इनके अंडों को तोड़ देता हूँ। ना रहेंगे अंडे और ना पैदा होगी नई चिड़िया और ना होगी मुझे परेशानी। यही ठीक होगा। जैसे ही सांप ने ये सोचा और वो आगे बढ़ा कि वो अंडों को तोड़ देगा, पीछे आसमान से उड़ते हुए एक बाज ने सांप को देख लिया और वो तेजी से सांप की तरफ उड़ते हुए नीचे आ पहुंची। बाज ने गुर्राते हुए सांप से कहा,
ये तुम क्या करने जा रहे थे? तुम अभी के अभी तुरंत यहाँ से हट जाओ, बदमाश सांप। अगर तुम यहाँ से नहीं हटे तो मैं तुम्हें मार दूंगी। ये कहते हुए बाज ने झपट के सांप को अपने चंगुल में दबा लिया और उसे लेकर वहां से उड़ गई। बाज सांप को लेकर एक मैदान में पहुंच गई। उसने सांप से पूछा कि तुम ऐसा क्यों कर रहे थे? तो सांप ने कहा, मैं सांप हूँ और मुझे चिड़िया बिल्कुल पसंद नहीं है। उनकी हरकतें पसंद नहीं है। वो मेरी तरह शांत नहीं रहती कभी भी, इसीलिए मैंने ये करने का ठान लिया था। तो बाज ने सांप को समझाते हुए कहा, देखो, हम सब अलग अलग हैं, हमारे स्वभाव अलग अलग है, हमारा तौर तरीका, खान पान सब अलग है। प्रकृति ने हम सबको रूप, रंग, सब कुछ अलग अलग दिया है। हम सब अपने आप में बहुत अनोखे हैं। हर किसी को अपना जीवन और जीवन जीने का तरीका बहुत पसंद होता है। हमें दूसरों को वैसे ही स्वीकार करना चाहिए जैसे वो हैं। हमें उन्हें अपने लिए बदलने का प्रयास नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें अपने दोस्तों के लिए बदल जाने का प्रयास करना चाहिए और सबको स्वीकार करना चाहिए, सबसे प्यार करना चाहिए। सांप ने कहा, मैं अब समझ गया, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। अब मैं आगे से ऐसी हरकत कभी नहीं करूंगा। मैं सबको स्वीकार करूंगा और सबके साथ हिल मिलकर प्यार से इस जंगल में हमेशा रहूंगा। ये मेरा वादा है आपसे। ये कहकर सांप और बाकी सारी पंछियां खुशी खुशी नाचने लग गए उस जंगल में और उस दिन के बाद सब प्यार से रहने लग गए। तो समझे बच्चों, हमें भी सबको स्वीकार करना चाहिए और सबके साथ में मिलकर प्यार से रहना चाहिए। बाय बाय।